يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد أما بعد إن أحسن الكلام كلام الله وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة الضلالة في النار أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر صدق الله العظيم लायक एहतराम भाइयों, दोस्तों, बुज़ुर्गों, अज़ीज़ साथियों, क़ुरान करीम में अल्लाह रब्बुल आलमीन ने फ़रमाया है वल असर, कसम है ज़माने की, इन्नल इंसान लफ़ी खुसर, बेशक इंसान खसारे में है, इल्ला लज़ीन आमनू, मगर वो लोग जो ईमान लाए, वामिलु सालिहात, जिन्होंने नेक अमल किए, वतवासौ बिलहक, और आपस में हक बात की वसीयत और सब्र की तलकीन करते रहे, वो लोग खसारे में नहीं हैं। हमारी बुनियाद, तख्लीक की बुनियाद इबादत पे है। इबादत उस वक्त इबादत होगी जब हमारे अज़ाए जस्मानी से वो काम होगा, वो अमल होगा जिसे शरीयत इस्लामिया इंडोर्स करती है, जिसकी हौसला अफज़ाई करती है। हर वो अमल अमले साले में, नेक अमल में शुमार होगा जिसको करने का हुक्म अल्लाह रब्बुल आलमीन ने क़ुरान में दिया है या हबीब किबरिया जनाब मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी सुन्नत से जिसको बताया है, साबित किया है। और इसी तरह शरीयत ने जिस काम से हमें रोक दिया है उससे हम रुक जाएंगे, अल्लाह के हाँ हमारी नेकी तसव्वुर होगी। और जिस काम को करने का हुक्म है वो करेंगे तो नेकी तसव्वुर होगी। भाइयों, रमदान मुबारक के इन बाबरकत लम्हात, इन बाबरकत साआत और घड़ियों में हमें ये बात मद्देनज़र रखनी चाहिए जो आपने अहादीस पिछले जुमे भी सुनी, उससे पिछले जुमे भी सुनी, कईदा काना अव्वल लैलति मिन शहरी रमज़ान, रमज़ान की इब्तिदा जब होती है अल्लाह रब्बुल आलमीन की तरफ से मोमिनों को कैसा पैकेज मिलता है, शैतानों को बांध दिया जाता है, मर्दूद जिन्नों को जकड़ दिया जाता है और अल्लाह रब्बुल आलमीन की तरफ से सदा लगाई जाती है या बागी अल खैरी अकबिल,
اے نیکی کے متلاشی آؤ، آ کے نیکی کر لو، نیک عمل کر لو، وہ کام کر لو جس کا شریعت کرنے کا حکم دیتی ہے۔ لہذا ہم میں سے ہر شخص کو اس حوالے سے تگ و دو کرنی چاہیے، جستجو کرنی چاہیے، کوشش کرنی چاہیے کہ ہمارا عمل وہ عمل بن جائے جسے شریعت عمل صالح کہتی ہے۔ آپ نے ابھی آیت قرآن کریم کی سنی جس میں کہا گیا کہ مومن سارے کے سارے انسان نقصان میں ہیں سوائے اس شخص کے جو ایمان لایا، جس نے نیک عمل کر لیا۔ اور نیک عمل کی حیثیت کیا ہے؟ قرآن کہتا ہے من عمل صالحا من ذکر او انثى وهو مؤمن فلنحيینه حیاۃ طیبہ، جو شخص نیک عمل کرے خواہ وہ مذکر ہو، مؤنث ہو، مرد ہو، عورت ہو، جوان ہو، بوڑھا ہو، مرد ہو، خاتون ہو، وہو مومن، شرط یہ ہے وہ مومن ہو، فَلَنُحْيِيَنَّهُ حَيَاةً طَيِّبَةً، ہم انہیں پاکیزہ زندگی سے نوازیں گے۔ یہ بھائیو، یہ اللہ رب العالمین کی طرف سے یہ مومنوں کو انعام دیا گیا ہے، مومنوں کو پیکج دیا گیا ہے کہ تم نیک عمل کرو، نیک عمل کی کوشش میں لگ جاؤ، اللہ رب العالمین تمہیں اس طرح نوازیں گے کہ تمہیں پاکیزہ زندگیوں سے اللہ تعالیٰ نواز دیں گے۔ اور بھائیو سنیے، عمل ہوتا کیا ہے؟ اور دنیا میں، آخرت میں اس عمل نے ہی کام آنا ہے۔ کام کریں گے تو کچھ حاصل ہوگا، ہاتھ دھرے بغیر، ہم ہاتھ دھرے رکھیں، آرام سے بیٹھے رہے، کوئی بھی لقمہ ہمارے منہ میں آ کے نہیں پڑے گا جب تک ہم ہاتھ نہیں ہلائیں گے۔ شاعر کہتا ہے عمل سے زندگی بنتی ہے، جنت بھی جہنم بھی، عمل سے زندگی بنتی ہے، جنت بھی جہنم بھی، یہ خاکی اپنی فطرت میں نہ نوری ہے نہ ناری ہے۔ کام کریں گے تو کچھ ہوگا۔ دنیا میں میرے بھائیوں، آج تک انہی لوگوں نے نام پیدا کیا ہے جنہوں نے کچھ کام کر کے دکھایا ہے۔ ہم نیک لوگوں کی بات کریں تو نیک لوگوں میں آپ نے تہجد کے حوالے سے ہی حدیث سنی کہ علیکم بقیام اللیل فإنه دأب الصالحین قبلکم، کہ تم رات کا قیام لازم پکڑو، کیونکہ یہ ان نیک لوگوں کی صفت تھی، ان نیک لوگوں کا کام تھا جو تم سے پہلے گزر گئے۔ آج ان لوگوں کی محبت ہمارے دلوں میں کیوں ہے؟ کہ انہوں نے نیکیاں کر کر کے، نیک عمل کر کر کے، انہوں نے اللہ کے ہاں ایسا مقام پیدا کر لیا، اللہ نے ان کی محبت ہمارے دلوں میں ڈال دی۔ دینی اعتبار سے آپ قطع نظر ہوں، دنیا میں بھی دیکھ لیں، جو شخص کام کرے گا نام اس کا بنتا ہے، وہ علیحدہ بات ہے اس کے کام کی حیثیت شریعت میں ہے یا نہیں ہے۔ ایک شخص ہے، وہ کوئی منفی کام کر جاتا ہے، کوئی ایسا غلط کام کر بیٹھتا ہے جو گناہ کا ہے، کسی کو قتل کر بیٹھتا ہے، اس کی شہرت سارے زمانے میں ہو جاتی ہے۔ کیوں؟ کہتے ہیں جی اس نے فلاں غلط کام کیا، اس غلط کام کی وجہ سے اس کی شہرت اس غلطی کی وجہ سے ہو گئی۔ لیکن بات کرنے کا صرف مقصد یہ ہے، اس نے کام غلط کیا ہے، لوگوں کے دلوں میں اس کی غلط نام کی وجہ سے شہرت پیدا ہو گئی۔ ہم نیک عمل کریں، نیکی کرتے جائیں اور نیکی کی تلاش میں رہیں۔ جس طرح حضرت عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا علیکم بالصدق فإن الصدق يهدي إلى البر، سچ بولا کرو، سچ کو لازم پکڑ لو، کیونکہ یہ سچائی آپ کو نیکی کی طرف لے کے جاتی ہے۔ وإن البر يهدي إلى الجنة، اور یہ نیکی انسان کو جنت کی طرف لے کے جاتی ہے۔ وما يزال الرجل يصدق ويتحرى الصدق حتى يكتب عند الله صدیقا،
और जब बंदा नेकी की तलाश में रहता है, सच बोलता है, सच्चाई की तलाश में रहता है, नौबत यहाँ तक आ जाती है हत्ता युक्तबा इंदल्लाही सिद्दीका, अल्लाह ताला के हाँ उसे सिद्दीक लिख दिया जाता है। एक की एक नेकी की आप तलाश में रहें, उस नेकी की जस्तजू में लग जाएं, उस नेक अमल के हुसूल में लग जाएं और उसकी जस्तजू में लगे रहें, अल्लाह ताला वो अमल की तौफीक भी देता है और उस नाम की वजह से अल्लाह ताला हमारी शोहरत भी अपने हाँ अल्लाह ताला बना देता है। मेरे मोहतरम भाइयों, अल्लाह रब्बुल आलमीन ने कसम खा के ये बात कही है, वल असर इन्नल इंसान लफी खुसर, के कसम है ज़माने की कि इंसान नुकसान में है, इंसान नुकसान में है। कौन नुकसान में नहीं है? इल्ल लदीना आमनु, जो शख्स ईमान लेके आया है, वामिलु सालिहात, जिन्होंने नेक अमल किया है। तो भाइयों, अमल नेक करते रहेंगे, नेक अमल करते रहेंगे, इंशाल्लाह ये नेक अमल हमें जन्नत में लेके जाएगा और अमले सालेह ये नजात की जिम्मेदारी है कि बंदा नेक अमल करेगा, निजात का जिम्मा है कि नेक अमल, यही इंसान का नेक अमल ये उसको जन्नत में ले जाता है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर जब ये आयत नाजिल हुई, अंदर आशीर तकल करबीन, ए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने करीबी रिश्तेदारों को तो डराइए, इब्तदाई वही की बात है, इब्तदाई ज़माना की बात है जब नबूवत आपको मिली थी, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने ख़ानदान के लोगों को इकट्ठा किया और फरमाया, सही बुखारी की हदीस है, या माशर कुरैशिन, ऐ कुरैश की जमात, इश्तरो अनफुसकुम, अपनी जानों को अल्लाह के अजाब से ख़रीद लो, ला उग्नी अनकुम मिनल्लाहि शैया, मैं अल्लाह ताला के पास जाके तुम्हारे किसी काम नहीं आ सकता। क्या मतलब? अपनी जानों को बचाने का एहतमाम कर लो, नेक अमल कर लो, अमले सौले पे गामजन हो जाओ, ईमान ले आओ, नेक अमल की जस्तजू में लग जाओ, मैं आपके काम नहीं आऊँगा। और फिर फरमाया, या बनी अब्दी मनाफिन ला उग्नी अनकुम मिनल्लाहि शैया, ऐ अब्दे मनाफ की औलाद, ला उग्नी अनकुम मिनल्लाहि शैया, मैं भी तुम्हारे किसी काम नहीं आऊँगा, अपना नेक अमल कर लो। या अब्बास इब्नु अब्दुल मुत्तलिब, ऐ चचा अब्बास बिन अब्दुल मुत्तलिब, ला उग्नी अनकुम मिनल्लाहि शैया, मैं भी आपके किसी फ़ायदे में, किसी काम में नहीं आ सकता अल्लाह के पास जाकर। वया सफ़िया अम्मत रसूलिल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ऐ सफ़िया, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की फूफो जान, ला उग्नी अनकी मिनल्लाहि शैया, मैं आपके भी किसी काम नहीं आ सकता। वया फातिमा बिन्त मुहम्मदिन, ए फातिमा बिन्त मुहम्मद, सलीनी मिन माली माशीती, मेरे माल का जो मुझसे सवाल करना है, जो मांगना है मुझसे ले लो। क्यों? ला उग्नी अनकी मिनल्लाहि शैया, अल्लाह के पास जाकर मैं तुम्हारे किसी फ़ायदे में नहीं आ सकता, किसी काम नहीं आ सकता, दुनिया में जो लेना है मुझसे ले, वहाँ पे जाके अपना अमल, फमैया अमल मिथ्क़ाल ज़र्रतिन खैरन यरा, जो शख्स नेक अमल करता है, ज़र्रा बराबर भी भलाई करता है, ज़र्रतिन मिथ्क़ाल ज़र्रतिन, एक दाने के बराबर भी वो नेकी करता है, यौराहू, उसका अजर वो देख लेगा, उस अजर को पा लेगा। वमैया अमल मिथ्क़ाल ज़र्रतिन शर्रन यरा, और जो शख्स एक राई के बराबर भी, एक ज़र्रा बराबर भी बुराई करता है, यौराहू, वो उसको देख लेगा, उसकी जजा और सज़ा वो वहाँ पर पा लेगा। लिहाजा मेरे मोहतरम भाइयों, अमल की जस्तजू, अमल की जस्तजू ये भाइयों हमें करते रहना चाहिए, और ये तकिया करके बैठ जाना, ये तकिया करके बैठ जाना, ये सोच के बैठ जाना कि फ़लाँ रिश्तेदार हमें बचा लेगा, नहीं मेरे भाइयों, अगर ये रिश्तेदारियाँ काम आनी होती, आप ना बनी अपने मनाफ को ख़ताब करते, ना कबीला कुरैश को ख़ताब करते,
ना अपनी फुफो सईदा सफिया को करते, ना अपने चचा अब्बास को करते, और ना अपनी लखते जिगर सईदा फातिमातुज़्ज़हरा को मुखातब करके कहते कि मुझसे जो मांगना है मांग लो, अल्लाह के पास जाके मैं तुम्हें कोई फ़ायदा नहीं दे सकता। लिहाजा भाइयों, इस दुनिया में रहकर जितना ज़्यादा नेक अमल हो सकता है, जितनी ज़्यादा नेक अमल के हुसूल की जस्तजू हो सकती है, उस जस्तजू को करना चाहिए, नेक अमल की तलाश में लगे रहना चाहिए। और जितना मेरे भाइयों नेक अमल करते रहेंगे, अल्लाह रब्बुल आलमीन के हाँ उतनी ही बड़ी जज़ा पाते जाएंगे। हज़रात मोहतरम, अमल की तौफीक देखिए, नेक अमल है, हमने अमल करना है। ये माह रमज़ान है, रमज़ान का महीना है, और इस महीने में मेरे मोहतरम भाइयों, अल्लाह रब्बुल आलमीन की तरफ से बड़े बड़े अपॉर्चुनिटीज़, बड़े मौके हैं नेकियों के। रोज़ा रखना है, बड़ा नेकी का काम है। कुरान पढ़ना है, बड़ा नेकी का काम है। रात का क़याम है, बड़ा नेकी का काम है। सदका व खैरात है, और इसी तरह ही दीगर नेकी के उमूर हैं जो अल्लाह रब्बुल आलमीन के हाँ बड़े बड़े नेकी के हुसूल में मुमिद व मुआविन साबित होते हैं। उन नेकियों को करें, उन आमाल को करने की कोशिश करें, ताकि कल जब अल्लाह के हुजूर पेश हों, एक सुरखरू मोमिन की कैफियत में हम पेश हों, और वहाँ पे जाके हम सफ़ेद चेहरों के साथ और खुशकुन और हम अच्छे बशाशत वाले चेहरों के साथ अल्लाह के सामने जाके कामयाब हों, हमें वहाँ पे कोई पशेमानी और परेशानी का सामना ना करना पड़े। मेरे मोहतरम भाइयों, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वालैहि वसल्लम, मन बतवा बिही अमलुहू, जिसने अमल करने में ताखीर कर दी, लम युसरे बिही नसबुहू, उसका नसबनामा उसको जल्दी नहीं कराएगा। वो समझता है मेरा फ़लाँ ख़ानदान से ताल्लुक़ है, फ़लाँ कबीले से ताल्लुक़ है, फ़लाँ शख्सियत से ताल्लुक़ है, फ़लाँ शख्सियत, फ़लाँ इलाका, फ़लाँ ज़ात या फ़लाँ हैसियत से मेरी वाबस्तगी फ़लाँ शख्स के साथ है, या फ़लाँ सिलसिले के साथ मेरी वाबस्तगी है। मेरे मोहतरम भाइयों, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, मन बतवा बिही अमलुहू, जिसने अमल में ताखीर कर दी, लम युसरे बिही नसबुहू, उसका नसबनामा, उसकी नस्बत, उसका किसी के साथ वाबस्ता होना, किसी शख्स के साथ, किसी मस्जिद व मदरसे के साथ या किसी सिलसिले के साथ वाबस्ता होना, ये उसको कामयाब नहीं कराएगा। ये उसका अमल है जो उसके लिए मेरे भाइयों उसको कामयाब करवाएगा। भाइयों, दुनिया में आपको ऐसे लोग भी नज़र आते हैं, आओ जी नमाज़ पढ़ने जाएं, ओ जी साढ़े लिए दुआ कर दें, आप आगे खाना रखें और खाना फिर उठा ले, कहें दुआ करो अल्लाह आपको खाना दे दे, खाना उसके आगे पड़ा हो, आप खाना उठा के कहें आप अब दुआ मांगें अल्लाह से आपको खाना मिल जाए। भाई, असबाब पैदा किए आपने, खाना आपके पास आया, पहले आपने कमाया और उसके लिए सामान का अहतमाम किया, आपके घर वालों ने आपको बना के दिया, और तब आप इस काबिल हुए कि खाना आपके मुंह में जाए। आप घर से हिले भी नहीं, आप वुज़ू भी ना करें, आप हिलने की आपको तौफीक ना हो, और कहते रहे साढ़े लिए दुआ कर दो, उसी अपनी नमाज़ पढ़ लेंगे, ये कैसे मुमकिन होगा भाई? इसके लिए जस्तजू चाहिए, इसके लिए तहरीक चाहिए, इसके लिए अपने अंदर, अपने कल्बो जहन के अंदर, अपने दिमाग के अंदर, अपने जिस्म को तहरीक देना पड़ेगी कि उठो। जिस तरह अल्लाह रब्बुल आलमीन की तरफ से सदा लगती है, या बागी अल खैर अकबिल, क्या नेकी की तरफ आने वाले, नेकी की जस्तजू करने वाले, आओ नेकी करो, नेकी के हुसूल में लग जाओ। व या बागी अशर अकसर, और ए बुराई की जस्तजू करने वाले, बुराई की तलाश करने वाले, अकसर, अब तो कम कर दो, रमज़ान का महीना आ गया है, अब तो कम कर दो। तो भाइयों, नेक अमल, इसकी जस्तजू भाइयों हमेशा करते रहना चाहिए। और अल्लाह रब्बुल आलमीन ने तो हमारे लिए बड़ा बेहतरीन पैकेज दिया है कि तुम एक नेक अमल करो। मन जा बिल हसनति फलहू अशरु अम्थालिहा वमन जा बिस सय्यति फला युजज़ा इल्ला मिथलुहा।
जो नेक अमल करता है, एक नेकी करता है, फलहु अशरु अम्सालिहा, उसको उसके 10 गुना अजर अल्लाह रब्बुल आलमीन अता फरमाते हैं। बंदा बुराई करता है, बुराई का अजर बुराई के बराबर ही मिलता है, वो ज़रब नहीं खाता जिस तरह नेकियों का अमल ज़रब खाता है। और साथ ये भी फरमाया, فَمَن يَعْمَلْ مِنَ الصَّالِحَاتِ وَهُوَ مُؤْمِنٌ فَلَا كُفْرَانَ لِسَعْيِهِ وَإِنَّ لَهُ كَاتِبُونَ। जो शख्स ईमान की हालत में नेक अमल करता है, फला कुफ्रान लिसाई ही, उसकी इस कोशिश की नाकदरी नहीं की जाएगी। इन्ना लहू कातिमून, हम उसके नेक अमल को लिखने वाले हैं, उसका अमल दर्ज हो जाएगा। और फिर उसका अमल वो कितना बढ़ता रहता है, वो आपने वो भी हदीस सुनी है, कुल्लु अमल इब्न आदम युदाफुल हसनतु बिअशरी अम्सालिहा इला सबईमियति दुअफिन, 10 गुना, 70 गुना, 700 गुना तक उसका अमल बढ़ता रहता है। शबास खोलो थोड़ी। उसका अमल ये बढ़ता रहता है। और फिर अल्लाह रब्बुल आलमीन जब उसके अमल को लिख लेते हैं, इंसान को फिर अब ये कोशिश करनी चाहिए कि मेरे इस अमल का अजर जो है, जहाँ पे आपने सुना मई अमल मिन सालिहाति वहुवा मुमिन फला कुफ्रान लिसईही, जो शख्स अमल करता है इस हाल में कि वो मोमिन है, ला कुफ्रान लिसईही, उसकी इस काविश की कदर की जाएगी, उसकी नाकदरी उसकी नहीं की जाएगी। वह इन्ना लहू कातिबून, हम उसके अमल को लिखने वाले हैं। और साथ साथ सूरह बनी इसराइल की 19 नंबर आयत में अल्लाह रब्बुल आलमीन फरमाते हैं, वमन अरादल आखिरत वसअ लहा सईहा वहुवा मुमिन फऊलाइका काना सईहुम नशकूरा। जो शख्स इस उम्मीद के साथ अमल करता है कि आखरत में अल्लाह से मैं अजर पाऊँगा, वसअ लहा सईहा, और उसकी तमाम कोशिशें इसी में लगी रहती हैं, वहुवा मोमिन, इस हाल में को वो ईमान लाने वाला है। रब्बुल आलमीन फरमाते हैं, फऊलाइका कान सईहुम मशकूरा, उसकी इस कोशिश की कदर की जाएगी, उसकी कदर अफजाई करते हुए उसको आखिरत में उसका बदला और अजर मिला, अजर दिया जाएगा। मेरे मोहतरम भाइयों, सही बुखारी की हदीस है, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वालैहि वसल्लम ने फरमाया, इअमलु फकुल्लु मुयस्सरुन लिमा खुलिक लहू, अमाल किया करो, बढ़ चढ़ कर अमल करो, क्योंकि हर शख्स को उसकी की तौफीक मिलती है जिसके लिए वो पैदा किया गया है। अम्मा मन कान मिन अहले सआदा, जो शख्स अहले सआदत में है, खुशबख्त लोगों में है, फयुयस्सरु लिअमल अहले सआदा, उसके लिए अहले सआदत के हालात पैदा कर दिए जाते हैं कि वो अहले सआदत वाले, खुशबख्त लोगों वाले, खुशकिस्मत लोगों वाले अमल करता रहता है। और साथ ही फरमाया, वम्मा मन काना मिन अहले शिक्का, जो शख्स बदबख्तों में से है, नेक बख्तों में से नहीं है, फयुयस्सरु लिअमल अहले शिक्का, उसका हाल ये होता है कि उसे बदबख्तों वाले अमल की ही तौफीक मिलती है, वो वैसे ही काम करता है जो बदबख्त लोग करते हैं। भाई नेक आदमी वो नमाज़ पढ़ेगा, रोज़ा रखेगा, सदका व खैरात करेगा,
लोगों से अच्छे तरीके से मिलेगा, चेहरे पे मुस्कराहट और स्माइलिंग पास करेगा, लोगों से अच्छा कलाम करेगा, अच्छे अखलाक से पेश आएगा। और इसके बरक्स जो बदबخت आदमी है, लोगों से झूठ बोलेगा, बद कलामी करेगा, गालियाँ देगा, फिस्क व फजूर का मुर्तकिब होगा और बद अखलाकी से पेश आएगा। मेरे भाइयों, ये तो अपनी अपनी किस्मत है। अल्लाह से हमें दुआ करते रहना चाहिए कि अल्लाह करीम हमारा शुमार अहले सआदत में फरमाए। तो मेरे मोहतरम भाइयों, अमल का मुतालबा क्या है? अल्लाह रब्बुल आलमीन ने हमारे ऊपर, देखे ना, नेक अमल के लिए, इबादत के लिए पैदा की है। अब क्या करना है? फत्तकुल्लाह मस्ततवातुम, अल्लाह ने जितनी इस्तेतात, कैफियत और कुवत रखी है उसके मुताबिक हमने वो काम करने हैं। ला युकल्लिफुल्लाहु नफ्सन इल्ला वुसअहा, अल्लाह ताला ने किसी जान को उसकी हैसियत और बिसात से ज़्यादा मुकल्लफ़ नहीं बनाया। और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, सैयदना अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु बयान करते हैं, इज़ा नहैतुकुम अन शैइन फजतनिबू वइज़ा अमरतुकुम बिअम्रिन फ़अतू मिन्हू मस्तत्वअतुम, जब मैं तुम्हें किसी काम से रोक दूँ तो उसे रुक जाया करो, और जिस काम को करने का हुक्म दूँ तो जितनी इस्तेतात है, जितनी कुव्वत है, जितनी बिसात है, जितनी हिम्मत है, उसको ब्रुएकार लाते हुए वो अमल करो। क्योंकि अल्लाह रब्बुल आलमीन ने किसी अपनी शरीयत के पैरोकार पर, अपने दीन के पैरोकार पर उसकी बिसात से ज़्यादा अल्लाह ताला ने तकलीफ़ नहीं दी। आप सल्लल्लाहु अलैहि वालैहि वसल्लम एक दिन मस्जिद नबवी में गए हैं, और मस्जिद नबवी में जाके आपने देखा कि मस्जिद नबवी के शतीर के साथ एक रस्सी बंधी हुई है, जिस तरह ये गार्डर है इसके साथ एक रस्सी बंधी। आपने पूछा, जी ये रस्सी क्यों बंधी है? बताया गया, रात को सैयदा ज़ैनब रज़ियल्लाहु ताला अन्हा आती हैं तो रात को आकर इबादत करती हैं, जब ऊँग आने लगती है तो रस्सी को पकड़ लेती है। फरमाया, ये कुतवाड़ू, इस रस्सी को काट दो। ला युकल्लिफुल्लाहु नफ्सन इल्ला वुसअहा, अल्लाह ताला ने किसी जान को उसकी बिसात से ज़्यादा तकलीफ़ नहीं दी। आप में हिम्मत नहीं है, आप ना इबादत करें। दो रखते पढ़ने की गुंजाइश है, जिस्म साथ देता है, दो पढ़ लें। चार की इस्तेआत है, चार पढ़ लें। लेकिन ये मत कीजिए कि एक दिन 20-40 रखते एक ही दिन पढ़ लें फिर पूरा महीना सोए रहे। इन खैर अलइबाद मा अदवम व इन कल, बेहतरीन इबादत वो होती है, बेहतरीन अमल वो होता है जो मुस्तकिल किया जाए चाहे थोड़ा हो, मुस्तकिल किया जाए। فَإِنَّ اللَّهَ لَا يَمَلُّ حَتَّى تَمَلُّ, अल्लाह ताला सवाब देने से नहीं उकताएंगे, हम नेकियां करते करते थक जाएंगे। वो उस खालिक व मालिक की तौफीक है मेरे भाइयों। और रमज़ानुल मुबारक में तो मेरे भाइयों हमें फिर ज़्यादा एहतमाम करना चाहिए नेक अमल के हवाले से, इसकी जस्तजू के हवाले से। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वालैहि वसल्लम ने फरमाया, इन्ना जिब्रील अतानी, जिब्राइल मेरे पास आए, फ़कौल, और कहने लगे, मन अदरक शहर रमज़ान, जिसने रमज़ान का महीना पाया, फ़लम युग़फ़र लहू फ़दख़लन्नार, उसने अपना एहतमाम नहीं किया, अपने गुनाहों को मुआफ़ नहीं करवाया, फ़दख़लन्नार, आग में दाखिल हो गया। अब अबअदहुल्लाह, अल्लाह ताला उसको क्या कहे? अल्लाह ताला उसको अपनी रहमत से दूर फरमाए। फ़कुल्तु आमीन, मैंने आगे से कह दिया आमीन। अल्लाह के प्यारे हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, ये रमज़ान का महीना है, नेक अमल की जस्तजू करें, नेकियों की जस्तजू में लग जाएं भाइयों। और जितना ज़्यादा नेक अमल हो जाएगा हमारे लिए तो उतना ही कम है, जितनी ज़्यादा हम रहमतें समेट लें उतनी ही कम है। मेरे मोहतरम भाइयों, नेक अमल करेंगे, नेकी में लगे रहेंगे, उस हदीस के मिस्दाक बनने की कोशिश करें, लिल्लाही उतकाउ मिनन्नार, अल्लाह रब्बुल आलमीन हर रात जहन्नम की आग से लोगों को नजात अता फरमाते हैं,
وَذَلِكَ فِي كُلِّ لَيْلَةٍ اور یہ عمل اللہ تعالیٰ ہر رات کرتے ہیں، ہر رات اللہ تعالیٰ جہنم کی آگ سے لوگوں کو خلاصی عطا فرماتے ہیں۔ حضرات محترم، عمل صالح ایسی چیز ہے کہ یہ محبت کا ذریعہ ہے۔ اللہ کی محبت کیسے حاصل ہوتی ہے؟ یہ عمل، نیک عمل اللہ کی محبت کا ذریعہ ہے۔ محبت کیسے حاصل ہوگی؟ ان الذین آمنوا وعملوا الصالحات سیجعل لهم الرحمن ودا، بے شک وہ لوگ جو ایمان لائے، جنہوں نے نیک عمل کیے، سیجعل لهم الرحمن ودا، عن قریب اللہ رب العالمین ان کے ساتھ خصوصی محبت قائم فرما لیں گے۔ اور کیسی محبت ہے؟ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا ہے، امام ترمذی رحمۃ اللہ علیہ جامع ترمذی میں یہ حدیث لے کے آئے ہیں اسی آیت کی تفسیر کے حوالے سے، کہ اللہ کی جب بندوں کے ساتھ محبت ہوتی ہے تو کیسی محبت ہے؟ فرمایا اذا احب اللہ عبدا، جب اللہ تعالیٰ کسی بندے سے محبت کرتے ہیں، نادا جبرائیل، اللہ تعالیٰ جبریل امین کو بلاتے ہیں اور کہتے ہیں انی قد احببت فلانا، اے جبرائیل میں فلان شخص سے محبت کرتا ہوں، فاحبہ، اے جبرائیل تو بھی اس سے محبت کر، تو بھی اس سے محبت کر۔ اور پھر کیا ہوتا ہے؟ فَيُنَادِي فِي السَّمَاءِ، حضرت جبرائیل پورے آسمانوں میں اعلان کر دیتے ہیں کہ یہ فلاں خوش نصیب شخص وہ ہے جس سے اللہ تعالیٰ محبت کرتے ہیں۔ ثُمَّ تَنزِلُ لَهُ الْمَحَبَّةُ فِي أَهْلِ الْأَرْضِ، اور پھر اسی طرح ہی یہ محبت اسی طرح ہی زمین والوں پہ نازل ہوتی ہے، اللہ تعالیٰ اس محبوب بندے کی محبت تمام اہل زمین کے دلوں میں بھی ڈال دیتے ہیں۔ بھائی، دنیا میں انسان ایک دوسرے کو جھوٹی محبت کا دعویٰ جو ہے نا وہ کرتا ہے، اور اپنے محبت کے جھوٹے نرگے میں، جھوٹی محبت کے نرگے میں پھنسانے کی کوشش کرتا ہے، اور اس کو کہتا ہے دیکھیں جی آپ میرے دل میں رہتے ہیں۔ بھائی دل میں کیسے رہتے ہیں؟ اور بھائی دل میں اللہ کی محبت ہوتی ہے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت ہوتی ہے، اور اس محبت پر کوئی اور محبت پھر قربان نہیں ہوتی، کیونکہ سب سے اولین اور سب سے آخر محبت ہی حب اللہ ہے اور حب رسول صلی اللہ علیہ وسلم۔ جب ہم نے کوئی نیک عمل چھوڑ دیا، کس کی خاطر؟ میرا والد کہتا ہے، میری والدہ کہتی ہے، میری بیوی کہتی ہے کہ بھئی آپ یہ فلاں کام نہ کریں، کیوں تراویاں پڑھنی، قیام اللیل کیوں کرنا ہے، چھوڑو پرے۔ بھئی نیک عمل تھا، اگرچہ نفل ہی تھا، بیوی کے پیچھے لگ کے چھوڑ دیا۔ آپ جی اس رمضان میں اللہ رب العالمین نے ہمیں اب یہ ریلیکسیشن دی ہے، اللہ کی رحمت ہوئی ہے، لاک ڈاؤن کھل گیا ہے، آپ نمازیں پڑھا کریں، دل سے آواز آئی نمازیں پڑھا کریں، اور آپ اپنے چہرے پہ داڑھی سجا لیں، اور باشرہ اور مکمل شریعت والی ایک اچھی شخصیت بنائیں۔ تو ساتھ والا دکاندار کہتا ہے یار تو بابا بن گیا، اے داڑھی رکھ لی تو حاجی بن گیا۔ وہ کہتا ہے ہو مجھے فلاں شخص نے یہ کہہ دیا، اب نمازوں میں تھوڑی سی سستی کر لیتے ہیں۔ اس کا محبت ہے دین، مطلب یہ ہوا کہ دین کی محبت ابھی دل میں نہیں۔ بیوی کے کہنے پہ چہرہ صاف کرا دیا، تو اس کا مطلب کیا ہوا کہ یہ محبت ابھی دل میں، وہ محبت نے جگہ نہیں پائی جو محبت رسول اور محبت الہی ہونی چاہیے تھی۔ ہم نے دنیا کے لوگوں کو اس محبت پہ ترجیح دے دی، اللہ کے رسول کی محبت کو قربان کر دیا، نعوذ باللہ من ذالک۔ بھائیو اس چیز کو سمجھیے، اور اس کو سمجھ کر کوشش کیجئے بھائیو کہ ہم نے نیک سے نیک عمل کرنا ہے۔ دنیا خوش ہوتی ہے ہو، دنیا ناراض ہوتی ہے ہو جائے، لیکن میرے بھائیوں ہم نے اس نیک عمل کی جستجو میں لگے رہنا ہے۔ اگر نیک عمل کریں گے تو سب سے پہلی
जो बशारत है वो अल्लाह रब्बुल आलमीन की तरफ से। وَبَشِّرِ الَّذِينَ آمَنُوا وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ أَنَّ لَهُمْ جَنَّاتٍ تَجْرِي مِنْ تَحْتِهَا الْأَنْهَارُ كُلَّمَا رُزِقُوا مِنْهَا مِنْ ثَمَرَةٍ رِزْقًا قَالُوا هَذَا الَّذِي رُزِقْنَا مِنْ قَبْلُ وَأُتُوا بِهِ مُتَشَابِهًا وَلَهُمْ فِيهَا أَزْوَاجٌ مُطَهَّرَةٌ وَهُمْ فِيهَا خَالِدُونَ نیک عمل کرو گے क्या मिलेगा? जन्नतें मिलेंगी जिससे दरिया बहते होंगे, और ऐसे ऐसे फल मिलेंगे। जब भी फल मिलेगा बंदा सोचेगा पहले भी ऐसा ही मिलेगा, ऐसा ही मिला था, लेकिन वैसा नहीं होगा। ज़ाहरन मुतशाबे होगा लेकिन उसके अंदर अल्लाह ने कई जायके रखे होंगे। दूसरा अजर मेरे भाइयों, والذين آمنوا وعملوا الصالحات أولئك أصحاب الجنة هم فيها خالدون ایمان لائے ہو، ایمان کے دعوے دار ہو، اللہ سے محبت کے دعوے دار ہو، اللہ پر ایمان لائے ہو، اللہ کے رسول پر ایمان لائے ہو، اب نیک عمل کرو، جنت تمہارا مقدر ہے۔ اللہ کریم ہمیں یہ کرنے کی توفیق عطا فرمائے، نیک عمل کی محبت اللہ ہمارے دلوں میں جاگزین فرمائے۔ اللہ کریم جب تک زندہ رکھنا انہی نیک اعمال کو کرتے ہوئے ہمیں زندہ رکھنا۔ اللہ کریم جب موت آئے تو خاتمہ بالایمان فرمانا۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔